सुबह उठ के तोता गया, चिड़िया रानी से मिल आया। खाया उसने मिर्च मसाला, बोला उफ ये तो था जला। झूला झूला पे बैठा तोता, गाया गीत मैं हूँ अनोखा। उड़ता फिरता मस्त हवा में, कंट्रोल ना हो कभी खुद पे। नीला आकाश और सात पतंग, तोता उड़ गया लेके अपना रंग। सरसों का खेत और धूप की बातें, दोस्त बन गया मस्ती के नाते।